आज हम आए हैं स्वाद ददहरा पार्क। अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। मेरा नाम तासीर खान है। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम आए हैं स्वाद ददहरा पार्क। ये मौजूद है कबल और पहाड़ी के बीच में, बहुत खूबसूरत जगह है, तो हमारे साथ। वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। खैर भाईजान जी तासो खैर खैर ठीक ठाक जी। चेयर लिफ्ट तासो सही सा वखले दे कस जी दे हम दे कस 15 रुपए करा दे यो सेट नाखलो आना जाना छी मु 30 रुपए फी कस او هغه سایت بیا کم کلی دی راځي هغه سایت چې کوم د مخامخ په جګرام کله راځي بیا نو شاته تین دوړاګ دی تین دوړاګ نه بیا بل سایت چې کوم د نو او میګور دغه جی ټی روډ تل دی ګوګدره دا بیا په مخ باندې وډی ګرام دی او دا مطلب سر ټایم سکول وای سهار دا سهار په 7 بجې باندې کولای او ما خام د بانک سره بیا موږ छुट्टी को बंद है। टिप ढेर मेहरबानी। अब हम चेयर लिफ्ट में जा रहे हैं। भाई साहब ने हमें परमिशन दी कि आपको फ्री आना और जाना है, तो आपको भी दिक्कत है और खुद भी जाते हैं। साइड पे ये बजीग्राम एरिया है। और ये मस्जिद है डड़ाहा पार्क में, चौड़ा सा। अस्सलामुअलैकुम भाईजान। संगाले खैर भाईजान दल दकानी से मिलावेगी जम सर खुदल चिकन कढ़ाई मिलावेगी, चिकन शॉर्मा मिलावेगी, महे चिलक सोक पाउडर बाने गोड़े आगो पार रागो चिकन टिक्का मिलावेगी और बेहतरीन चाय मिलावेगी। और यहाँ रेस्टोरेंट के साथ कैफे के साथ एक छोटा सा टक शॉप भी है। कोल्ड ड्रिंक्स भी मिलता है, चिप्स लेस वगैरह सब कुछ।